असलम अलेकूम वेलकम तू माय चटखारा केचा आज मैं आपको बनाने तकाऊंगे चिकन तिक्के कैसे बनाते हैं कैसे उसे मसाला लगाते हैं और बहुत मज़ेदार बनते हैं बिल्कुल जैसे बाहर मलते हैं यहाम लेते हैं योगर्ट हमें पूरा यूज़ करना है यह आप देख सकते हैं मैं किस तरह से फेट रहे हूं योगर्ट हमें पूरा यूज़ करना है पाकी का योगर्ट भी हमें स्मेट कर लेंगे पिस अच्छे से फेट लें मैं इसमें अपले से अंद्र का पेस्ट हैट करेंगे या मेरा लैसेंद्रक पेस्ट एड़ करते हैं इसके पूर टीबी स्पून हमने लैसंद्रक का पेस्ट लिया या मेरे लैसंद्रक एक साथ पिस हुआ है तो मैंने 7 एड़ कर दिया जर्दी का रंग एड़ करेंगे जो तिकका मसाला में यूज़ करने वाले उसके अंदर फूट कलर एड़ नहीं होता है तो मैं लाज़मी एड़ करना है तक हमारा कलर अच्छा है खिला खिला यह हमने धाई कलो से उपड़ है मेरी चिकन जिसके इन स्वे ने मैं दूम्हMm के तिकेम साला यूज किया हैं पूरे अपने दो पकेट यूज करने एक किलो के लिए एक पकेट shuto नैया मेंड ड़ढते उपर है इसके लिए मैं किलो रहे हैं और काफी होते हैं पूरे दो पैकेट एड़ कर लिए शान मसाले के चिकन तिक्का मसाला यह हम थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे अब इसमें टू स्पोन आइल एड़ करेंगे टू त्री स्पोन हमने आइल एड़ कर दिया इसमें यह हमारा मसाला अच्छे से बन गया इसका अब हम चिकन लेंगे इस पर हम कट लगाएंगे तीन कट लाजमी लगाने हैं तीन से चार भी लगा लें आप तक इस तरह से चिकन फिर ग्रिल पर गल जाती है असानी से देखें आप लैक पीस है कि यह देख रहे हैं यह जूए यह से चिकन पत हम ग्रिशाısı कर लिए चिकन को अच्छे से नग्ड़ी अच्छे सेव बहुत फद्षी दिर तक थाकिए मसाला अच्छी तरह से अंदर चला जाये में ये थीक किया उच्छें अजो गानी तो ये रात में आप इसको मेराने करके रख दें ताक कि मसाला अच्छी से इसके अंदर लग जाए कि थोड़ा से ओयलेट करेंगे और फिर हम इसे कवर कर देंगे और फिर हम इसे रख देंगे तीकल में हमारी कहों है अच्छी मिली है जैसे निये तार्ण अच्छी कोशेटेभी करेंगे तक किया करें姜 अच्छी कर से खाया और च्छी पर ले यह सट इय किरिल पर पर फ्रादी्ड टेख टो नीरा है यह आप देख सकते ह। माशाल्लाः। जबर्दस नरीके से बनने स्टार्ट हो गए है है। न एक अचैकर यह को प। measurar यह मग आपका सबस्किरी होले है। माशाल यह पर यह वालन आपको दिखाते हैं। टेस्ट करके मुझे जरूर बताएगा, बहुत टेस्टी, बहुत मज़ेगे बनते हैं, और वीडियो अच्छी लगी हो आपको, तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, अल्लाहाव,